नमस्कार। मैंने अपनी ज़िंदगी में आज पहली बार एक पोयम लिखी है जिसे मैं आप सबको सुनाना चाहती हूँ। मेरी पोयम का टॉपिक है डियर ज़िंदगी। खिली एक नन्ही कली जिसके खिलने पर कुछ चेहरे मुरझाए, कुछ चेहरे खिलखिलाए। जैसे जैसे बड़ी हुई वो नन्ही कली, घर की जिम्मेदारी भी लगी बढ़ने, जिसमें दबने लगे उसके सपने। नहीं पूछा किसी ने क्या चाहती है तू जीवन में करना, चाहने लगे सब अपनी मर्जी उस पर मरना। अपनी मर्जी के कपड़े भी ना वो पहन पाई, फ्रॉक स्कर्ट पहनी तो पिता ने टोका, गीत गुनगुनाए तो माँ ने रोका। बस घर में ही दबकर रह गई जिंदगी उसकी, चाहती थी वो भी कुछ करना कुछ बनना। माता पिता ने चाहा उसकी शादी, किसी अच्छे घर में कर अपना फ़र्ज़ निभाना। उसके जीवन के इस बड़े फैसले में भी किसी ने नहीं पूछी उसकी राय। नहीं चाहती थी वो किसी छोटे शहर में जाना, थे उसके भी अपने कुछ सपने जिनमें चाहती थी वो रंग भरना। पर माता पिता की मर्जी को समझा उसने फ़र्ज़ अपना, बंध गई पवित्र बंधन में हो गई शादी, आ गई ससुराल समझकर घर अपना। खिली थी जो नन्ही कली अब किसी और की बगिया का फूल बनने चली, सोचा अब खिलखिलाऊंगी, गीत जो होठों तक आकर रुक जाते थे वो गुनगुनाऊंगी। मगर जिसे समझा था घर अपना, वहाँ सुना तेरे घर जैसा यहाँ न चलेगा। गीत सुने तो सास ने रोका, पति ने टोका, ससुराल आकर भी मिली उसे बस जिम्मेदारी। दबने लगी जिसमें उसकी ज़िंदगी सारी, पति संग जीने को जो देखे थे सपने वो लगे अब बिखरने। सुबह सवेरे जल्दी उठ सभी जिम्मेदारी निभाती, फिर भी सभी के ताने सुनती, तू सारा दिन क्या है करती। कभी पति ने नहीं दिया साथ उसका, लगे सभी उस कली को मसलने। खिली थी जो नन्ही कली अब लगी वो मुरझाने। अचानक उसके जीवन में खुशी की नन्ही किरण आई, खुद उसके अंदर एक अंकुर फूटा। पाकर ये खुशी वो फूली ना समाई, सोचा मिलेगा अब उसे सच्चा साथी अपने जीवन का, बांटेगी उसके साथ सारा जीवन वो अपना। अपने जीवन की इस खुशी में भी सबने उसके ऊपर चाहा अपनी मर्जी मरना। सबने चाहा हो बेटा बढ़ाए जो उनकी वंश बेल, चाहती थी वो खिले उसके अंदर भी एक नन्ही कली जो उसका जीवन महकाए, उसके मुरझाए जीवन में नए सपने भर जाए। आया समय उस नन्हे जीवन को दुनिया में लाने का, क्या चाहा था उसने जीवन साथी से अपने, हो हर पल इस समय साथ उसके, कर वादा ना निभाया जीवन साथी मैंने। रह गई इस समय भी वो अकेली खड़ी, किया था 9 माह के हर पल इंतजार जिसका, आ गई गोद में वो नन्ही कली। लेकर गोद में नन्ही कली भूली वो दुख जीवन का सारा, लेकर नए सपने माँ की आंखों में आई वो नन्ही कली। जो जीवन लगा था मुरझाने वो लगा अब खिलखिलाने। जिम्मेदारी के बोझ तले जब गए थे सपने, जिम्मेदारी के बोझ तले दब गए थे जो सपने, माँ की आंखों में फिर लगे वो बसने। उसने चाहा अपनी नन्ही कली को नहीं दूंगी मुरझाने, पूरे कर इसके सपने नहीं, पूरे करूंगी इसके सारे सपने, नहीं होने दूंगी इसका जीवन व्यर्थ, मिलेगा इसको जीने का सही अर्थ। जैसे जैसे बड़ी हुई माँ की नन्ही परी, बड़े हुए माँ की आंखों में सपने, नन्ही परी संग हंसते रोते बीते माँ की जीवन के कुछ वर्ष। दी फिर से एक खुशी ने, दी दस्तक फिर से एक खुशी ने, फिर उसके अंदर एक नन्हा जीवन आया जिसको महसूस कर उसका मन लहलाया। सबने चाहा आए बेटा लेकिन बुझ गए सबके मन, आ गई फिर से एक नन्ही कली, नन्ही परी को लेकर आ गई वो ससुराल। सबने ना जाने क्यों उस पर जुल्म ढाया, भूखा प्यासा रख उसे घर से भगाया। अब भी पति ने ना दिया साथ, देखा होता जुल्म उसके साथ। चली गई वो लेकर अपनी दोनों परी, जहाँ जन्म खुद उसने पाया। कुछ समय बाद पति को याद अपनी जिम्मेदारी आई, लेने वो उसको घर आया। आ गई साथ पति के वापस वो, सोचकर अब ना किसी को जुल्म ढाने दूंगी, अपनी परियों को ना मुरझाने दूंगी इनको कामयाबी के पंख, उड़ेंगी जिससे ऊंचे गगन में अपने सपनों संग। लाई वो परी अपने साथ अपने पिता के जीवन में खुशियाँ, छोटी परी के आते ही मिली पिता को भी कामयाबियाँ।
अपनी परियों संग हंसते रोते बीते जीवन के वर्ष, हो गई बड़ी माँ की वो दो नन्ही परियां। कर अपने सपने पूरे उन्होंने दी माँ को नई खुशियाँ, पाकर जीवन में कामयाबियाँ खिलखिलाई वो परियां। आया जीवन का अंतिम पड़ाव, इस पड़ाव में थी वो खुश, जो ना कर पाई वो अपने लिए इस जीवन में, वो पूरा कर चली अपनी परियों के जीवन में। खिली थी जो नन्ही कली, वो अब सूखने को चली। थैंक यू।